Assalamu alaikum students, I'm your chemistry teacher Sumaiya Khan and today we are going to start with your chapter number 5, chemical bonding. Look students, we know that there are 118 known elements. Out of these 118 elements, around 100 elements exist naturally on earth, whereas the remaining elements are synthesized in the laboratory. Now, all these elements which we found in nature, except for few like gold, platinum, copper, most of these elements exist in the combined form, either in the form of compounds or in the form of molecule. We'll not find carbon atom or oxygen atom in the atomic form in nature. We are not going to find them in the free form. They are always going to exist in the form of molecules or compound. For example, we know that water is made up of 2 hydrogen and 1 oxygen. Okay, so why water exists in this H2O form? Why hydrogen? What is the force that is responsible for keeping the 2 hydrogen and 1 oxygen together? So today we are going to understand the type of force of attraction that are responsible for keeping the atoms of different elements together in the form of compound. ठीक है? Again, I'm going to speak the same thing in the Urdu. Look, students, आप जानते हैं कि यहाँ पे 118 elements अब तक discover हो गए हैं, जिसमें से 100 elements, around 100 elements जो है वो naturally दुनिया में पाए जाते हैं. और बहुत से जो अराउंड 18 और मोर देन 18 एलिमेंट्स जो है वो सिंथेसाइज किए जाते हैं लेबोरेटरी में. ठीक है, अब ये जो सारे एलिमेंट्स, जो डिफरेंट डिफरेंट एलिमेंट्स है जिससे पूरी दुनिया बनी हुई है, ये सारी चीजें कभी भी इंडिपेंडेंट फॉर्म में हमको नहीं मिलती. हमको कहीं पे एक पहाड़ नहीं मिलता है जहां पे रखा हुआ है कि आयन है ये. ठीक है, हमको हमेशा पता चलता है कि चीजें कंबाइंड फॉर्म में, कंपाउंड के फॉर्म में मिलती है. आपको कहीं सोडियम रखा हुआ नहीं मिलता, कहीं क्लोरीन रखा हुआ नहीं मिलता. ठीक है, तो ये क्यों होता है? क्योंकि ये सारी चीजें एक दूसरे से जुड़ी हुई होती है. अब कौन सी ऐसी फोर्स है जो इनको एक दूसरे के साथ जुड़ा हुआ रखती है, फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, उसको हम लोग बोलेंगे कि ये जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन है उसको केमिकल बॉन्डिंग कहते हैं. अब Which kind of chemical bondings are possible in the form in different compounds and molecules? यहाँ पे बहुत तरह की force of attraction हो सकती है जो responsible हो सकती है compound के formation में या molecule के formation में. तो basically हम लोग दो type of force of attraction को detail में पढ़ने वाले हैं. But before moving towards the force of attraction, let's give some credit to the 2 chemists who have worked very hard in explaining why do compounds or molecule exist in this way, why elements does not exist independently and why they exist in the form of compound and why do they undergo bond formation or why do they undergo attraction with each other. Okay, there are 2 known famous scientists who proposed their idea in the year 1916. Both of these scientists have done their work separately. उन्होंने अपना काम अलग अलग मुल्क में अपना independently किया, but the thing they have explained was same. The scientist's name was G.N. Lewis and W. Cosell. Gilbert Newton Lewis was an American chemist. And Walter Cosell was a German chemist. They have presented a theory to explain the formation of bond in the different compounds and molecules in the year 1916. Now they came up with a theory which is now known as electronic theory of valency. Now first of all you should understand the meaning of valency. Valency is what? It is actually the number of bonds made by an element in a compound or in a molecule. So, in normal cases,
every element will show certain valency. They may have more than one valency also, but normal valency of the element gets satisfied easily or can be explained on the basis of their theory proposed by Kossel and Lewis, that is electronic theory of valency. Now students, I want you to think that whenever you think about an atom, you should understand that an atom is made up of some subatomic particles. आपको पता होगा कि हर एटम के जब आपसे पूछा जाता है एटम किन चीजों से बना होता है तो आप हमेशा बोल सकते हो एटम्स आर मेड अप ऑफ न्यूट्रॉन प्रोटॉन एंड इलेक्ट्रॉन वेयर प्रोटॉन एंड न्यूट्रॉन्स आर प्रेजेंट इन द न्यूक्लियस एंड दैट इज द कॉन्सेंट्रेटेड मास ऑफ द एटम एंड इलेक्ट्रॉन्स आर द एंटिटीज दैट रिवॉल्व अराउंड द न्यूक्लियस इन अ स्पेसिफिक पाथ विच इज नोन एज ऑर्बिट और शेल. आपको पता है एक एटम में न्यूट्रॉन प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन्स होते हैं. न्यूट्रॉन और प्रोटॉन जो होते हैं वो न्यूक्लियस में सेंटर में होते हैं और इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं वो न्यूक्लियस के इर्द गिर्द रिवॉल्व करते हैं इन अ पर्टिकुलर ऑर्बिट और शेल. बट अकॉर्डिंग टू द थ्योरी प्रपोज बाय देम कॉसेल दे हैव अज्यूम दैट एटम इज अ कॉन्सेंट्रेटेड मास मेड अप ऑफ अ कर्नेल एंड द आउटर मोस्ट वैलेंस शेल. इसका मतलब अब आप जब एटम को सोचेंगे तो सोचिए कि देर इज न्यूट्रॉन एंड प्रोटोन इन द सेंटर दैट इज योर न्यूक्लियस. ओके एंड वी नो दैट देर आर डिफरेंट शेल्स सराउंडिंग द न्यूक्लियस. ओके एंड इन दीज न्यूक्लियस देर आर सम इलेक्ट्रॉन्स. ओके ये हमको पता है. अब अकॉर्डिंग टू द थ्योरी प्रपोज बाय कॉसेल ही सेड दैट कि जब आप किसी भी एटम को अज्यूम करोगे तो आप इसको अज्यूम करोगे दो टुकड़ों में इन टू पार्ट्स. ओके सो व्हाट इज द फर्स्ट पार्ट. इट इज फर्स्ट पार्ट इज कंपोज ऑफ द न्यूक्लियस एंड द अदर इलेक्ट्रॉन्स विच आर सराउंडिंग द न्यूक्लियस एक्सेप्ट फॉर द आउटर मोस्ट शेल. आप आउटर मोस्ट शेल को अलग गिनोगे. ठीक है सो दिस इंटायर पार्ट इज योर कर्नेल. ओके दैट इज न्यूक्लियस प्लस इलेक्ट्रॉन्स इनसाइड द इनर शेल. इनसाइड द शेल्स इनर टू द आउटर शेल. ओके आपका कर्नेल क्या होता है? न्यूक्लियस होता है जिसमें प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं और बाकी के वो सारे इलेक्ट्रॉन्स जो अंदर के शेल में है एक्सेप्ट फॉर द आउटर मोस्ट शेल. नाउ ही सेड दैट द आउटर मोस्ट शेल कैन हैव 8 इलेक्ट्रॉन्स एंड कैन अक्वायर स्टेबिलिटी. अगर किसी भी एटम के बाहर वाले शेल में जो सबसे बाहर वाला शेल है द आउटर मोस्ट शेल विच इज ऑल्सो नोन एज वैलेंस शेल. इसको हम लोग बोलेंगे वैलेंस शेल. तो किसी भी एटम का जो वैलेंस शेल होता है दैट शेल टेक पार्ट इन द बॉन्ड फॉर्मेशन. ओके नाउ इफ देर आर 8 इलेक्ट्रॉन्स इन द आउटर मोस्ट शेल लाइक द नोबेल गैसेस then this atom will not undergo any kind of bond formation. अगर इसके outermost shell में या valence shell में पहले से 8 electrons मौजूद होंगे तो ये atom किसी के साथ bond बनाने नहीं जाएगा. लेकिन अगर इसमें 8 से कम electron है if it contains less than 8 electron then this will go for the bond formation. Okay? And it will make a compound or a molecule either by taking the electrons from the other atom or by giving the electrons to the other atom or by sharing the electrons with the other atom. Understood, students? What is valence shell? The outermost shell of the atom is known as valence shell. And the electrons that are present in the valence shell are known as valence electron. What are valence electron? The electron that are present in the outermost shell or the valence shell are your valence electron. Okay?
In this diagram, I have not shown any electron in the valence shell. ऐसा नहीं होगा, हमेशा आउटर मोस्ट शेल में कुछ ना कुछ नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स रहेंगे, तभी उसको हम लोग बोलेंगे वैलेंस शेल. अगर आपने वैलेंस शेल कंसीडर किया और उसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स नहीं कंसीडर किए तो वो आपका आउटर मोस्ट शेल होगा ही नहीं. सो ऑलवेज रिमेंबर स्टूडेंट्स, व्हेनेवर एनी एटम ऑफ एन एनी एलिमेंट गोज फॉर द बॉन्ड फॉर्मेशन, देयर वैलेंस शेल अंडरगोज शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन और टेकिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन और गिविंग अवे ऑफ इलेक्ट्रॉन. अंडरस्टूड? नाउ ऑन द बेसिस ऑफ व्हाट इज द थिंग एन एटम इज कन्वीनियंट इन डूइंग, इट विल मेक दैट काइंड ऑफ बॉन्ड. अब जो काम वो आसानी से कर सकेगा, अगर उसके लिए अपने इलेक्ट्रॉन्स देना आसान है तो वो देगा, अगर वो इलेक्ट्रॉन लेना आसान है तो ले लेगा, और कभी कभी शेयरिंग करना इज इजी तो वो शेयर कर लेगा. ऑन द बेसिस ऑफ दिस वी कैन से दैट देयर आर टू टाइप्स ऑफ फोर्स ऑफ अट्रैक्शन दैट मे एग्जिस्ट ड्यूरिंग अ बॉन्ड फॉर्मेशन. नंबर वन इज कोवेलेंट बॉन्ड एंड नंबर टू इज आयनिक और इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड. नाउ लेट्स डिस्कस इन डिटेल व्हाट इज मीन बाय इलेक्ट्रोवेलेंट एंड व्हाट इज मीन बाय कोवेलेंट बॉन्ड.